हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आज इस वीडियो में इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। मैंने ऑलरेडी सॉल्व कर रखा है, एक बार क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन क्या है हमारे यहाँ पे, वन ऑफ द एंगल ऑफ ए पैरेललोग्राम इज 45 डिग्री। पैरेललोग्राम का जो एक एंगल है वो 45 डिग्री है। व्हाट विल बी द सम ऑफ द लार्जर एंगल एंड ट्वाइस द स्मॉलर एंगल ऑफ द पैरेललोग्राम। तो दोस्तों, पैरेललोग्राम का जो बड़ा एंगल है प्लस जो छोटा एंगल है उसका दोगुना, इन दोनों का प्लस कितना होगा वो हमें पता करना है। तो उसके लिए हमें बड़ा और छोटा एंगल पता होना चाहिए। छोटा एंगल इन्होंने दे दिया, एक एंगल दे दिया 45 डिग्री। 45 डिग्री मतलब, तो दूसरा जो एंगल है दोस्तों, जो पैरेललोग्राम के जो दो एंगल होते हैं, आप देख सकते हो यहाँ पर ड्राइंग देख रहे हो। तो पैरेललोग्राम क्या होता है, जिसकी जो भुजाएं होती हैं वो पैरेलल होती है एक दूसरे के। आप देख सकते हो, ऊपर वाली पैरेलल है नीचे वाली से, और साइड वाली पैरेलल है इधर साइड वाली से। ठीक है दोस्तों, इस तरह का जो रेक्टेंगल तो नहीं बोल सकते, इसको पैरेललोग्राम ही बोलते हैं, मतलब रेक्टेंगल टाइप का ही रहता है। तो इसकी जो भुजाएं होती हैं वो एक दूसरे के पैरेलल होती है। ठीक है दोस्तों, एंगल में रहेगी लेकिन पैरेलल रहेंगी। तो इसमें कहने का मतलब ये है कि अगर एक एंगल 45 डिग्री है, कहने का मतलब तो एक एंगल ये तो छोटा हुआ, 90 से कम हुआ। अगर ये 90 से ज़्यादा होता एक एंगल, तो जो दूसरा एंगल रहता है 180 माइनस, मतलब वो छोटा रहता है इससे। अभी ये तो पहले 90 से छोटा है, तो 180 माइनस 45 कितना होता है, 135। तो जो दूसरा एंगल है वो 135 होगा, जैसे कि आप यहाँ पर ये ड्राइंग में देख सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ पे पैरेललोग्राम में जो एक दूसरे के अपोजिट के एंगल होते हैं वो सेम होते हैं। जैसे 45 सामने 45, ऊपर 35 है साइड में, तो इधर भी नीचे 35 है, 180 माइनस 45। तो अगर एक एंगल 45 है तो दूसरा कितना होगा दोस्तों, 135। ठीक है, अब इन्होंने क्या बोला, लार्जर एंगल प्लस जो छोटा वाला उसका दो गुना। तो लार्जर कितना 135 है, छोटा कितना 45 है। तो यहाँ पे मैंने गलती से 42 लिख दिया, ये 45 है। 45 इंटू 2 कितना होता है, 90 होता है। 135 प्लस 90 कितना हुआ, 225। तो इसका जो क्वेश्चन में पूछा गया उसका आंसर है 225। उम्मीद है दोस्तों क्वेश्चन समझ आएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।